सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह आज भी हम एक और बेहतरीन नुस्खा आपके लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए लेकर आए हैं। आज जो नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों, वो अचूक तो है ही, साथ में पहले ही दिन आपकी खांसी, जुकाम, सर्दी, नाक बंद आदि समस्याओं का पहले ही दिन ख़त्म कर देगा। नुस्खा शुरू करने से पहले जल्दी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ये नुस्खा कैसे तैयार करना है। इस नुस्खे में आपने सबसे पहले 2 गिलास पानी लेकर उसमें 1 चम्मच जीरा मिक्स कर लेना है और उसको पानी को उबालने के लिए रख देना है और तब तक उबालना है जब तक कि ये 1.5 गिलास ना रह जाए। उसके तुरंत बाद आपने 2 लौंग पीस कर और साथ में थोड़ा अदरक काट कर डाल देना है और फिर से इसे उबालने के लिए रख देना है। जब तक ये उबल रहे हों तो 6 पत्ते तुलसी के भी काट के साथ ही उबालने के लिए रख दें। जब ये 1 गिलास रह जाए तो इसे उतार लें और गर्म पानी में ही 2 चम्मच शहद के मिला लें और अच्छे से मिक्स करके इसके बाद मिक्स कर लें। इसके बाद दोस्तों, अब ये काढ़ा पीने लायक हो गया होगा और आपने इसे चाय की तरह धीरे धीरे पीना है। अगर नाक बंद की समस्या ज़्यादा है तो इसके साथ 1 गिलास पानी में लौंग डालकर पानी गर्म कर लें और उसकी भाप भी साथ में लें तो तुरंत आपको फ़ायदा होगा। इस उपाय में कुछ ही दिनों में आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, जुकाम, सर्दी, नाक बंद की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर इस नुस्खे में आपको और भी ज़्यादा कारगर बनाना है तो इसको या तो खाली पेट या फिर रात को सोते समय करें, आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कृपया हमें कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आगे और भी बेहतरीन वीडियो आप तक पहुंचा सकें और हमारी जो भी कोई गलती है उसे सुधार सकें। अलविदा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।